दोस्तों, कोल्ड एंड कफ में आप अभी भी कफ सिरप ही पी रहे हो क्या? जिससे आपके गले को तो ठंडक मिलती है, बट 15 मिनट बाद खांसी दोबारा से आनी चालू हो जाती है, राइट? बट उसकी जगह 500 टाइम्स मोर इफेक्टिव चीज पाई गई है हमारे रिसर्चर्स में, जो कि है पाइनएप्पल। पाइनएप्पल के अंदर ब्रोमेलिन होता है, जो कि हमारे शरीर के अंदर जाके जो कफ होता है ना हमारे गले में एंड लंग्स में जाके जो बन जाता है, वो उसको खत्म करता है और उसकी वजह से वो उसको थिन करता है। उसकी वजह से फिर जो हमारा जो कफ होता है ना, वो काफी जल्दी खत्म होने लग जाता है और जल्दी जल्दी हम ठीक हो जाते हैं। तो भाई कफ सिरप छोड़ो, पाइनएप्पल एंजॉय करो यार, मजा आएगा।